गाइस अल्स्टोरम इतना मर्जी बुरा स्टोर्म आ जाए मगर मॉन्ट्रियल जैसा बुरा स्टोर्म नहीं आ सकता। कल रात से यहाँ पर बर्फबारी शुरू हुई है। वाह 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 वाह। मैं आपको दिखाता हूँ आगे जाके। आगे नहीं मैं जा सकता, बड़ी धुंध टैप पड़ी हुई है, बड़ी धुंध टैप। इशारे भी नज़र नहीं आ रहे, सड़कें भी नज़र नहीं आ रही। बड़े आराम आराम से लोग गाड़ियाँ चला रहे हैं। बहुत तेज चल रही है, बट नज़र आ रही है आपको? तूफानी रात में पीछे पार्किंग लॉट। जालिम किस्म का स्नो पड़ रहा है। बर्फ ही बर्फ, हर पास से बर्फ ही बर्फ पड़ रहा है। चंगा फिर रब रखा।